Good morning, students. How are you? Hope all will be fine. I'm your math teacher, Nitika, from California Public School. Yesterday, I had sent you one assignment, exercise 1.4. Maybe I hope that almost will be solved by all of you people. So, I think so that there is some word problem is there. So, maybe you can face difficulty from that. So, today I will explain one by one. Like your 8th question, it was that a point P is 250 meter below the sea level and another point Q is 521 meter above the sea level. Find the distance between these two points. So I made a diagram from that. Here is a ground level, and when you are going to measure above the ground level, that is a positive, and below the ground level we measure it negative. So above the ground there is plus 521 meter, and above below the ground level is minus 250 meter. So how you find the distance? So P point was considered as below the sea, minus 250 meter, and Q is above the sea, plus 521 meter. Total distance will be modulus of P plus modulus of Q. You had this modulus. And under modulus, negative sign become positive because distance never measured in negative. So 521 plus modulus of minus 250 becomes plus 250. So that gives you answer 771 meter. That is a total distance covered by the sea level from above the ground and below the ground. Your 9th question is related with Ramesh complete a game with 1500 points in first round. It means first round he'd complete 1500 points and second round he loses 1200 points. It means in second round his point will be minus 1200. But in third round he again gained 200 points. That will be plus 200 points. So his final score will be, you add all the numbers, 1500 plus 200 minus 1200. First add positive sign number, 1700 minus 1200 give you 500, and his final score is 500. Now 10th question, a submarine means jo ek jisko hum pandubhi bhi bolte hain, jo sea ke andar pani ke andar chalta hai jahaj, usko hum kehte hain, is at 20 meter below the ground. Already ground se wo 20 meter नीचे है, ओके, और उसने और नीचे जाना है एक पॉइंट तक जहां पर ग्राउंड से 2400 तक का डिस्टेंस रह जाता है. अब उसकी जो शिप की स्पीड है नीचे जाने वाली 13 मीटर पर मिनट, मतलब एक मिनट में वो 13 मीटर का डिस्टेंस कवर करती है. तो आपने निकालना है कि 20 मीटर पे ऑलरेडी वो है नीचे, वहां से और नीचे जब जाएगी 2400 मीटर तक पहुंचेगी तब उसको कितना टाइम लगेगा, ये आपने निकालना है. स्पीड आपके पास गिवन है 13 मीटर पर मिनट, मींस एक मिनट में 13 मीटर का डिस्टेंस कवर हो रहा है. टाइम निकालने का फॉर्मूला है डिस्टेंस अपॉन स्पीड. डिस्टेंस ऑलरेडी कवर्ड बाय द शिप इज 20 मीटर, बट व्हेन व्हाट इज द डिस्टेंस लेफ्ट, बिकॉज फ्रॉम द ग्राउंड अनदर पॉइंट इज 2400 मीटर डाउनवर्ड्स. सो ऑलरेडी इफ सबमरीन कवर्स 20 मीटर्स, वी फर्स्ट reduce this 20 meters from 2400 meter. So we take the modulus because distance covered in the modulus. Modulus of minus 2400 minus modulus of minus 20. So in modulus sign we ignore negative sign, that become positive. 2400 minus 20 is 2380 meter. That means submarine has to cover further 2380 meters with the speed of 13 meter per minute. So time is distance upon speed. So 2380 divided by 13 gives you 183.07 approximately, around about 183 minutes round off is. Next question is your 11th question. A shopkeeper earns a profit of rupees 5 by selling one notebook. Ek shopkeeper agar ek notebook bech raha hai to usko 5 rupees ka profit ho raha hai. And incurs a loss of rupees 1 by selling one old pen. जबकि एक पेन को बेचने पर उसको 1 rupees का loss हो रहा है. और एक particular month के end पे उसको total profit मिला, loss include करके सब कुछ, उसको 185 pen और notebooks पे.
अगर वो 75 बॉल पेन बेचता है तो उसने कितनी नोटबुक्स बेची? तो प्रॉफिट अर्न ऑन वन नोटबुक इज़ 5 रुपीज़ एंड वन ओल्ड पेन इज लॉस ऑन वन ओल्ड पेन इज -1 रुपीज़। तो 75 ओल्ड पेन पे कितना लॉस हुआ? -1 × 75 इज -75 रुपीज़। नाउ प्रॉफिट अर्न ऑन नोटबुक, अब नोटबुक पे एक्चुअली उसको कितना प्रॉफिट हुआ था, तो जितना उसको पेन से लॉस हुआ वो हम इसे ऐड करेंगे। 185 प्लस मॉडुलस ऑफ -75, 185 प्लस 75 260 रुपीज़। अगर एक नोटबुक पे उसको 5 रुपीज़ का प्रॉफिट होता है, मतलब 5 रुपीज़ उसको एक नोटबुक के लिए मिलते हैं, तो 260 रुपीज़ उसको मिलेंगे कितनी नोटबुक्स के लिए? 260 / 5, 52 नोटबुक्स। इट मीन्स शॉपकीपर ने टोटल 52 नोटबुक्स सोल्ड की, मतलब बेची। नेक्स्ट इज 12th क्वेश्चन। अ सर्टन फ्रीजिंग प्रोसेस रिक्वायर्स रूम टेम्परेचर टू बी लोअर्ड फ्रॉम 60 डिग्री सेल्सियस। एक रूम का टेम्परेचर ऑलरेडी 60 डिग्री सेल्सियस है, हर एक घंटे में 8 डिग्री सेल्सियस कम हो रहा है। पहले तो आपने निकालना है कि 8 आवर्स जब पास ऑन हो जाते हैं तब कितना टेम्परेचर होगा। अगर इनिशियल टेम्परेचर रूम का 60 डिग्री था, एक घंटे में -8 डिग्री सेल्सियस जो रिड्यूस हो रहा है, तो 8 आवर्स में कितना रिड्यूस होगा? -64 डिग्री सेल्सियस। बट आफ्टर 8 आवर्स व्हेन वी चेक द रूम टेम्परेचर अकॉर्डिंग टू दैट कंडीशन, तो 60 डिग्री में से हम 64 माइनस कर देंगे, तो दैट गिव्स अस -4 डिग्री सेल्सियस। तो दैट वॉज द यस्टरडे असाइनमेंट। टुडे टुडे इज वी आर गोइंग टू सिंप्लीफाई द इक्वेशन, कि जब अगर आपको एक इक्वेशन दी जाती है तो आप उसको कैसे सॉल्व करोगे। जब प्लस माइनस डिवाइड सब कुछ इकट्ठा आ जाता है तो हाउ यू सॉल्व दिस टाइप ऑफ इक्वेशंस। सो उसके लिए हमारे पास एक रूल है, बॉडमास। बॉडमास इसलिए कहा गया है कि बी एक एक वर्ड की सिंप्लीफिकेशन है। बी मीन्स ब्रैकेट्स। सबसे पहले आपको अगर कोई एक्सप्रेशन दिया है, सबसे पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करनी है। ब्रैकेट सॉल्व में लाइन ब्रैकेट, जिसको वेनिकुलम भी बोलते हैं, फिर स्मॉल ब्रैकेट, कर्ली ब्रैकेट एंड लास्ट में स्क्वायर ब्रैकेट। सारी ब्रैकेट सॉल्व होने के बाद आपने ऑफ पर आना है। ऑफ का मतलब मल्टीप्लाई, उसके बाद डिवीजन, मल्टीप्लीकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन। ओके, नाउ आई हैव वन क्वेश्चन हियर। अगर मेरे पास एक स्टेटमेंट है 490 स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्टेड कर्ली ब्रैकेट स्टार्टेड 490 -50 × -3 -250 / 5, तो सबसे पहले हम राउंड ब्रैकेट जो स्मॉल ब्रैकेट होगी बीच में उसको सॉल्व करेंगे। जैसे 50 × -3 ये हमें देगा -150। राउंड ब्रैकेट सॉल्व होने के बाद धीरे धीरे हम बैक जाएंगे, कर्ली ब्रैकेट सॉल्व करेंगे। माइनस को माइनस से मल्टीप्लाई किया है, मल्टीप्लाई किया आपने यहाँ पर, यहाँ पे माइनस को माइनस के साथ मल्टीप्लाई किया वो प्लस हो गया, यहाँ पर प्लस हो गया 490 प्लस 150। उसके बाद आपने कर्ली ब्रैकेट सॉल्व करनी है, कर्ली ब्रैकेट में ऐड हुआ नंबर 640। जब कर्ली ब्रैकेट सॉल्व हुई बाद में आपकी स्क्वायर ब्रैकेट 640, बाहर -250 था और लास्ट में डिवाइड बाय 5, दैट गिव्स यू 78। नाउ अब थोड़ी सी बड़ी एक इक्वेशन ले लेते हैं जिसमें सब कुछ आ जाएगा आपका। जैसे मेरे पास एक बड़ी इक्वेशन है -120 प्लस 25 × 5 माइनस स्क्वायर ब्रैकेट स्टार्टेड कर्ली ब्रैकेट स्टार्टेड राउंड ब्रैकेट स्टार्टेड स्मॉल ब्रैकेट स्टार्टेड और वेनिकुलम के अंदर लाइन ब्रैकेट के अंदर -15 / -3 है, +20, फिर मल्टीप्लाई है, -25 है, आपकी कर्ली ब्रैकेट सॉल्व क्लोज हुई, फिर +170 के बाद राउंड ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट सॉल्व हुई, फिर ऑफ 10 डिवाइड बाय -2 ऑफ -5। ये आपकी पूरी स्टेटमेंट है जिसमें सारे कंसेप्ट क्लियर है। अब जैसे आपका -120 प्लस 25, सबसे पहले तो आपने सॉल्व करनी है ये लाइन ब्रैकेट जो -15 / -3 के ऊपर थी। जब आपने इसको सॉल्व किया तो -15 / -3 ये आ गया 3 × 5 = 55, बार 20 था तो बार 20 आ गया, ऑलरेडी आपका बार 20 था, −20। बाकी सारी टर्म आपने एज इट इज ही लिखनी। जो जो आप ब्रैकेट सॉल्व करते जा रहे हो ओके, उसे आपने बैक जाते जाना है और तब तक आपने बाहर जंप नहीं करना जब तक स्मॉलेस्ट बॉर्ड मास का रूल फॉलो अप नहीं होता। बॉर्ड मास के अंदर ही ब्रैकेट के अंदर भी सबसे पहले आपने डिवाइड, मल्टीप्लाई, एडिशन, सब्ट्रैक्शन यही टर्म करनी है।
अब जैसे हमारा सबसे पहले लाइन था, लाइन ब्रैकेट सॉल्व हुई 5 प्लस 20, अब आपकी राउंड ब्रैकेट सॉल्व हो गई, 5 प्लस 20 पे आ गया 25। अब राउंड ब्रैकेट सॉल्व हो चुकी है, अब कर्ली ब्रैकेट है बाहर, कर्ली ब्रैकेट के अंदर -25 था, 25 × -25 -65 आ गया, ऑलरेडी बाहर +170 था, 170 आ गया। फिर आपने स्क्वेयर ब्रैकेट सॉल्व करने के बाद आ गया -455। जब आपकी सारी ब्रैकेट सॉल्व हो जाए तब आपने बाहर आ जाए, बाहर ऑलरेडी मेरा लिखा हुआ था यहाँ पर ऑफ 10 डिवाइड बाय -2 ऑफ -5। अब आपने ऑफ को चेंज करना है मल्टीप्लाई में, ऑफ को चेंज किया मल्टीप्लाई आ गया -4550 और 2 5s are 10, माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस आ गए, डिवाइड बाय, अब डिवाइड को सॉल्व करने, डिवाइड सॉल्व करके आ गया 455। अब बाहर जो ऑलरेडी टू टर्म्स थी -120, 25 × 5 ये वाली 125, अब आपने दो प्लस वाली टर्म को ऐड किया, -120 किया, यू गेट द आंसर 460। सो दैट्स ऑल फॉर टुडे, सॉल्व द एक्सरसाइज, ओके 1.5, हैव अ नाइस डे, एंजॉय योर टाइम, बाय।